गोहद-वैसली बांध नदी पर बना पुराना पुल धराशायी होने की कगार पर है, जहां रोज ही विधायक, मंत्री और अन्य राजनेता अधिकारियों के पुल से गुजरने के बावजूद भी मरम्मत का कार्य शुरू नहीं हो सका है। हालांकि मरम्मत का टेंडर हो चुका है, इसके बावजूद भी कंपनी द्वारा कार्य शुरू नहीं किया जा रहा है, जिससे आम लोगों को असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। इस पुल के लिए कुछ प्रयास, एक पुल तो जिसपे लोग आवाजाही कर रहे हैं, मैंने नया पुल बनवाया था। शायद प्रशासन ने शासन को कुछ लिखा है और आने वाले समय में शीघ्र वो पुल का भी जो डैमेज हुआ है